अस्सलाम वालेकुम। देखिए फ्रेंड, माशाल्लाह अल्लाह पाक की कुदरत देखें। एक तरफ फुल सूरज निकला हुआ है, ठीक है, और दूसरी जानिब या आप देख सकते हैं काले स्याह बादल और साथ में धूप भी निकली हुई है और बारिश भी हल्की फुल्की लगी हुई है, ठीक है, और ऊपर धनक आई हुई है, ठीक है। अल्लाह पाक का निज़ाम है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा मौसम है छठ का। ये देखें दूसरी साइड पे सूरज निकला हुआ है और इस साइड पे हल्की फुल्की बारिश भी है और साथ में बादल भी बहुत सख्त आए हुए हैं।